पिछले 2 दिनों से लगातार बारिश ने जनजीवन को काफी प्रभावित किया है। मूसलाधार बारिश से कई घरों में पानी भर गया तो कई जगह जगह बड़े बड़े पेड़ गिर गए। आदर्श सड़क पर पुराना बरगद का पेड़ आज रात में धराशायी हो गया, जिसमें एक वैगनर कार चपेट में आ गई, जिसमें कुछ लोग दब गए, जिन्हें फाटक काट कर निकाला गया। तो वहीं धार के पास घाटा बिल्लौद की चंबल नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। देखा जाए तो यहाँ की पुलिया भी काफी पुरानी है। अगर प्रशासन ने इस ओर ध्यान नहीं दिया तो यहाँ कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। पानी पुलिया से लगभग कुछ ही फीट नीचे बह रहा है। इस नदी में इतना पानी बह रहा है कि आसपास के मंदिर पूरी तरह से पानी में डूब गए हैं।